बाहर भी बहुत तेज आवाज है इसकी, देखो। बट ये तो एक इमरजेंसी केस है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आई होप सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी जिंदगी में। ट्रिप को एंड हुए हुए यार 2-3 दिन हो चुके हैं, उसके बाद ही मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि अपनी स्कॉर्पियो में अब आ रही है भाई मेजर प्रॉब्लम। मतलब माइनर भी हो सकती है, मेजर भी हो सकती है, बट जो मेरे माइंड में है, आपने स्कॉर्पियो का सीन तो सुना ही होगा भाई कि इसके ना व्हील और स्पेसिफिकली इस साइड के डिसलोकेट हो जाते हैं। तो उसको दिमाग में रखते हुए ना और ज्यादा टेंशन हो रही है भाई, क्योंकि भाई इसमें आ रही है इधर की साइड से आवाज। जैसे भी कार चलती है ना तो आवाज आती है। 2-3 दिन मैंने ऑब्जर्व कर लिया भाई, मैं सोचा अपने आप सही हो जाएगा, वॉशिंग वगैरह भी करा ली कि मिट्टी मुट्टी फंसी हो, बट अभी तक सही नहीं हुआ है। इधर से या फिर इधर से आ रही है आवाज, मतलब कि इस साइड से ही रही है। और आपको पता ही है जब व्हील डिसलोकेट हुआ था वो भी इस साइड का ही हुआ था 2-3 केस में। तो यार दिक्कत तो कहीं ना कहीं फील होती है ना। अब वैसे पापा कार चलाते हैं तो बंदे के दिमाग में 2-3 चीजें आ ही जाती है कि यार चलते चलते अगर डिसलोकेट हो गया कुछ भी हो सकता है। और मुझे समझ नहीं आ रही है आवाज किस चीज की है। अब मैं कैमरे में भी कैसे रिकॉर्ड करूँ, ट्राई करता हूँ। ठीक है, इधर ही शीशा खोलता हूँ, 1 मिनट। एक तो इधर वैसे ही शो हो रहा है, बाइक वाले ने पता नहीं क्या कर रखा है, इतने से स्टार्ट करी जा रहे, चला रहा नहीं, वो भी कोल्ड स्टार्ट में रेस से मार रहा है। ये देखो, मतलब कि जैसे कुछ घिसता है ना वैसी आवाज आ रही है। मुझे नहीं पता ये कैमरे में आ रही होगी या नहीं आ रही होगी, बट यार वो ये 2-3 दिन से मैं तो ऑब्जर्व कर ही रहा हूँ। और इस साइड से आ नहीं रही यार कुछ भी आवाज, ये देखो। अब इस साइड अगर आपको आ रही होगी वो उस साइड की ही है, मतलब वो वाला हिसाब किताब है। और टायर में हवा भी कम है, हवा भी चलो हम भरवा लेंगे, बट ये आवाज का नहीं समझ आ रहा यार क्या सीन है क्या नहीं। मैं तो देखो भाई सच बता रहा हूँ, उस सीन के बाद से ना मुझे तो टेंशन ही है। इस वजह से ना मैं सोचा भाई इसे ना चेक करा लेते हैं। नहीं तो पहले तो यही सोचा था कि चलो हल्की फुल्की आवाज है, जब सर्विस की बारी आएगी तब सही करा लेंगे। 28 होने वाली है, बट नहीं यार 2000 का भी रिस्क क्यों लेना, पता चले। मैं बोलना नहीं चाहता वो चीज क्योंकि खाली जुबान। फिलहाल हम जा रहे हैं भाई महिंद्रा के सर्विस सेंटर। एंड वैसे ना अगर आप सर्विस के लिए जा रहे हो तो आपको अपॉइंटमेंट बुक करानी पड़ती है, बट ये तो एक इमरजेंसी केस है तो मेरे ख्याल से यार अपॉइंटमेंट बुक कराने की जरूरत तो नहीं है। और वैसे ना देखो, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मेरे पे ना एक स्पेशल एक्सेस है, मतलब कि जीएम वगैरह का उन्होंने कह रखा है कि भाई फोन करते करो, घर से कार पिक करा देंगे। बट मैं चाहता हूँ कि भाई जो आप लोग प्यार करते हो कि मैं रियलिटी दिखाता हूँ तो मैं वही करूँ भाई। मतलब कि क्यों किसी की हेल्पफुल लेनी, जो रियल लाइफ एक्सपीरियंस होता है वही मैं शो करना चाहता हूँ वीडियो में। तो मैंने यही सोचा कि नॉर्मली जाऊंगा, लेट्स सी कैसा ट्रीटमेंट मिलता है कैसा नहीं, वही मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। मतलब कि एज ऑलवेज रियल लाइफ एक्सपीरियंस देने की ना कोशिश रहेगी। बाल बुल बनाए ही नहीं है, बिना नहाए भाई मैं सुबह सुबह निकल चुका हूँ 9:40 पे, देख रहे हो, क्योंकि 10 बजे तक तो सर्विस सेंटर मेरे ख्याल से खुल ही जाता है। बट ठीक है यार, सबसे पहले हवा भरवा लेते हैं। और ये देखो भाई, जैसे इसमें हवा भरती है ना तो हैजार्ड लाइट अपने आप ऑन हो जाती है, मतलब कि भाई स्टे पे है कार। अभी देखो हटे तो हट गई। चलो जी, हवा भर चुकी है, एरर तो हट गया। जो एक एरर आ रहा है ना भाई, ये सर्विस अलर्ट वाला आ रहा है। ये 20,000 में जब सर्विस कराई थी ना उन्होंने हटाया ही नहीं था वो, तो अब वो भी हटा लेंगे, मेरे से तो हटा नहीं था। ये देखो बस ये वाला एरर रह चुका है। 20,000 से चल रहा है, बताओ 7,000 किलोमीटर से ये वाले एरर के साथ घूम रही है भाई कार। बट एक बात है यार, ट्रिप पे जो स्कॉर्पियो ने परफॉर्मेंस दी थी ना भाई, जोरदार। इसकी परफॉर्मेंस में तो मुझे कोई अब डाउट नहीं है भाई, बहुत ही जोरदार कार है। बट जो हल्के फुल्के निगल्स हो जाते हैं ना यार, ये देखने वाली चीज हो सकती है। अब देखते हैं कुछ कंकड़ कुंकड़ ना अटका हुआ हो, यही प्रॉब्लम हो भाई, कुछ डिसलोकेशन वाली प्रॉब्लम ना हो। अब जैसे मैंने गाना म्यूट कर दिया ना तो उधर से वो आवाज में सुन सकता हूँ, ऐसा लग रहा है कि कुछ घिस रहा है, चिर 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 चिर। बट एनीवे, अब डायरेक्टली चलते हैं भाई महिंद्रा के सर्विस सेंटर, उधर ही कार खुलवाते हैं, देखते हैं असलियत में क्या दिक्कत है। A few moments later. चलो भाई पहुंच चुके हैं महिंद्रा के शोरूम। बट ये कह रहे हैं कि भाई सबसे पहले ना आप अपना चैनल सब्सक्राइब कराओ, लोग करते नहीं आपका चैनल सब्सक्राइब, तो प्लीज यार आज से ना चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इट विल मीन अ लॉट टू मी। और कार को हम सही कराते हैं ऑन अ सीरियस नोट। रिसेप्शन पे मैंने प्रॉब्लम तो बता दिया कि क्या है कार में, तो अब हम जा रहे हैं एक रोड टेस्ट पे, ताकि जो इनके सर्विस सेंटर में बंदे काम करते हैं उन्हें भी समझ आ जाए कि भाई ये आवाज़ है किस चीज़ की। लेट्स सी कितनी देर में समझ आती है यार। ये देखो ये वाली आवाज़ पीछे आ रही है, वही तो समझ नहीं आ रहा, पर इस साइड से रही है। वो वाला शीशा भी खोल लो आप, चाहे उधर भी आएगी आपको, इधर से आ रही है। और पंजा दबाओगे ना थोड़ा, जैसे ये देखो घिसने की है, इधर से आ रही है। चलो जी, रोड टेस्ट तो डन हो चुके हैं। अब ये ढूंढेंगे कि भाई दिक्कत है क्या। आवाज़ तो पता चल रही है इन्हें की है, बट अब जैसे मुझे पता चलता है क्या दिक्कत है फिर मैं आपको बताता हूँ। इन्हें चेक करने देते हैं भाई। बाहर भी बहुत तेज आवाज़ है इसकी, देखो। तो भाई अब सीन ऐसा है कि 10:30 बजे हमारी कार बे पे लग गई है। लेट्स सी कितना टाइम लगता है कितना नहीं, बट आई होप सो यार मेजर प्रॉब्लम ना आए तो ठीक है। ये देखो भाई, इसका ना ब्रेक पैड खत्म हो चुका है, तो ये जो पत्ती है ना ये वाली, ये लग रही है। तो अब आगे के भी चेंज होंगे, पीछे पीछे के?
अच्छा अगले सही है। अच्छा आपको ऐसी देख के मोटाई देखो ना। ठीक है बस पीछे वाली चेंज होंगे। हाँ, चलो खर्चा थोड़ा कम ही आएगा भाई। अब मैंने सोचा भाई पीछे वाले कम है तो आगे वाले चेक करा लेना, आगे वाले तो ठीक है। तो भाई ये है रियर के ब्रेक पैड्स, अराउंड 4300 के हमें पड़ेंगे। वेयर एज लेबर भाई अलग ही है, बताओ 1000 रुपए लेबर मायने रखती है यार, बट क्या करें डलवाना तो है ही। और इस साइड के तो यार फिर भी थोड़े बहुते नहीं भाई, मतलब घिसी रखे हैं इस साइड के भी। चलो ठीक है, और जरूरी है कि दोनों साइड के एक ही बारी में होए, बैलेंस भी जरूरी है। और मेरे ख्याल से ना यार रियर व्हील ड्राइव कार है, इसलिए रियर के जल्दी घिस गए एज कम्पेयर टू फ्रंट। बाकी तो कमेंट सेक्शन में आप लोग बताओ भाई ऐसा क्यों है कि भाई रियर के जल्दी घिस गए और फ्रंट वाले भाई अभी बचे हुए हैं। वैसे अच्छी बात है, बट स्टिल एक रीजन हो ना। और ये है न्यू ब्रेक पैड्स, ये देखो भाई कितने ज्यादा मोटे हैं। और जो पत्ती सी है ना, ये देखो इनके नीचे आ रही है, लेवल के नीचे है। अब वो घिस गए थे तो पत्ती ऊपर आ गई थी, तो पत्ती टकरा रही थी और इसी वजह से वो चर मर की आवाज आ रही थी। बट ठीक है, अब रियर ब्रेक पैड्स तो चेंज हो चुके हैं। लेट्स सी क्या सीन बनता है। अब चलते हैं सीधा रोड पे, फिर टेस्ट करते हैं कि भाई आवाज तो नहीं आ रही है। भाई अब एक बार फिर से रोड टेस्ट कर रहे हैं, देखते हैं आवाज आ रही है नहीं आ रही है। बट अभी तक तो नहीं आ रही है, अगर आती है अभी तक पता चल जाता। अब तो बिल्कुल नहीं आ रही है। एक बार ऑफ द कैमरा भी अच्छे से मैं टेस्ट कर लूं यार। चलो भाई काम डन है, मतलब कि पूरा 1 घंटा भी नहीं हुआ। राज व्हीकल्स चंडीगढ़, थम्स अप है यार, बहुत ही बढ़िया सर्विस। अब बिल देखते हैं, बिल में थम्स अप होता है नहीं होता। लेबर यार बहुत ज्यादा बोल रहे थे। लेट्स सी। भाई मजा आ गया, पहली बार ही इतनी तगड़ी महिंद्रा की सर्विस मैंने एक्सपीरियंस करी है। राज व्हीकल्स को अगेन थम्स अप है। एंड बिल की बात करें 4780 रुपीज हमारा बिल हुआ है। इन्होंने अच्छा खासा भाई डिस्काउंट भी दिया। ब्रेक पैड्स की कॉस्टिंग की बात करें ना, अराउंड 4300 कुछ है, बाकी सारा लेबर है, जो कि ठीक है यार। अगर आप ब्रेक पैड्स लेके बाहर से भी डलवाओ 500-600 रुपए तो लेबर यार बाहर भी लगती है। और अब काम सारा हुआ है जेन्युइन, यानी कि कंपनी में विद रिकॉर्ड। वीर कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा चांदगढ़ से घूम के आके आप इतने दिनों बाद मिले हो, पूरे 2 दिनों बाद आके आप स्नोफॉल से आए हो। कैसा लग रहा है आपको आज आके? अच्छा फील हो रहा है, गर्मी सी लग रही है, उतारनी पड़ेगी। ये कार इतनी साफ साफ क्यों लग रही है अब? एक बार मैं पूरी कार दिखा देता हूँ। ये देख लो भाई, चांदगढ़ जाने से पहले गाड़ी का क्या हाल था, चांदगढ़ से आने के बाद भी। और अब भाई ने पूरी कार वॉश करवाई अंदर बाहर से। चुप कर बे कुत्ते। एंड कार की बात करें, अब कोई आवाज नहीं है, थोड़ी देर हो चुकी है मुझे चलाते हुए। रफ टफ में चला रहा हूँ, मतलब कि ब्रेक वगैरह भी दबा रहा हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं है। पहले जैसे ब्रेक दबाते थे तब अजीब सी आवाज भी हो जाती थी ना, अब भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। और अगर महिंद्रा ये वीडियो देख रही है, जैसे हमने एक्टिव बता देते हैं, तब सर्विस सेंटर वालों की लेनी देनी कर देते हैं। अब पॉजिटिव में आपको बता रहा हूँ, तो अब भाई सर्विस सेंटर वालों को शाबाशी देना, अप्रेजल भी देना। क्योंकि यार हमेशा की तरह मैं आज भी यही बोलूंगा कि मैं रियल लाइफ एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। जो मेरे साथ होता है मैं वही शेयर करता हूँ। ये नहीं कि अच्छा बोल दिया जान के या फिर गंदा बोल दिया जान के। एंड उधर ना मैंने बताया कि ऐसे ऐसे यूट्यूब वाला सीन है, क्योंकि मुझे वही था कि कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं चाहिए भाई, जैसे जेन्युइन होता है वही सारा काम बने रहे तो ज्यादा बढ़िया रहता है। एंड आप में से भी कोई भाई बंधु इधर चंडीगढ़ ट्राई सिटी से देख रहा है, पंचकूला, चंडीगढ़ या फिर मोहाली, तो मैं तो यही कहूंगा भाई सर्विस के लिए और कहीं जाने की जरूरत नहीं है, राज व्हीकल्स आओ, इधर आपको बढ़िया ट्रीटमेंट मिलता है। और मेन बात जो सबके माइंड में होता है कि काम हमारा जल्दी हो जाए, वो इधर भाई हो जाता है। एंड बात ना वही आ जाती है जो इनिशियली मुझे डर लगा था ना कि भाई डिसलोकेट वाला कोई सीन ना हो, वो क्यों लगा? क्योंकि आपको पता है बीच में कितनी हवा होगी थी, तो ये कहीं ना लोगों के माइंड में आ ही जाती है। कोई स्कॉर्पियन लेने की सोचता है तब भी आ जाती है, और जिसके पास है जो ओनर है एट प्रेजेंट तब भी आ जाती है। तो ये सब चीजें तो वही है भाई, साइकोलॉजिकल है। बट ठीक है, अब हमारा काम 100% डन हो चुका है, कार चकाचक हो चुकी है। नेक्स्ट ट्रिप की तैयारी भाई हम शुरू कर सकते हैं। बाकी तो आप लोग बताओ, इसमें जाए या फिर वरना में जाए या फिर बलिनो में जाए। बट एनीवे, इस वीडियो को फिलहाल मैं करता हूँ यहीं पे एंड। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को ना याद से लाइक कर देना, चैनल को याद से सब्सक्राइब कर देना। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।